गिलगित बल्तिस्तान में तूफानी बारिश और सैलाब से तबाही। मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जाँ बहक। गजर में रेले में बह जाने वाले 4 अफराद की लाशें निकाली गई। चिल्लास बोनर नाले में बहन भाई बह गए, एक शख्स जख्मी। स्कर्दू में भी रेले की जद में आकर दर्जनों रिहायशी मकान और बागात तबाह। करीबी आबादियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। एरिया कमंगो में भी दर्जनों मकान मनहदम। शिगर में राब्ता पुल ज़र अराजी सैलाब से मुतासर। लैंड स्लाइडिंग से देवसाई सड़क जगलोट स्कर्दू रोड बंद। सैलाब से मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी। गिलगित बल्तिस्तान में इमरजेंसी नाफिज। पाक फौज ने स्वात और बाजोड़ के सैलाब से मुतासर अजला में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। बाजोड़ में हेलीकॉप्टर के जरिए सैलाब से मुतासर लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। राशन और अद्वियात की फराहमी भी जारी। पाक फौज की टीमों के पहुंचते ही अवाम ने पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए।